Hello student, welcome to Pharma Digital, and here in this video I am gonna discuss about the absorption of drug. So first we know what is absorption. Absorption means movement of drug from the site of administration to the systemic circulation. Means one route is preferred to administer the drug inside our body, whether it may be a oral route, whether it may be a topical route, whether it may be a in different dosage forms like capsules, syrup, cream and ointment. Means we have to choose one route of administration to introduce the drug inside our body. So what is absorption? Absorption means the drug movement from the site of administration to the systemic circulation. Or in simple language, the drug absorption means the first stage for the drug that reach to their target organs, and that is known as simply absorption. So here in this picture, the drug is available in many forms, like here is a tablet, here is a powder, and here is some granules. So here the drug is introduced through a route, suppose whether it may be oral route, intravenous route, and suppose these are the tablet, powders and granules introduced through the oral route. And here in our body different types of fluid are present, like stomach juice, waters are also present. By the help of that juice or fluid, body fluid, these drugs are started dissolving into the solution, and then by the help of pumping organ of our body, it reaches to the different organs of our body, like that it is distributed through the blood, and it reaches to different organs or tissue by the help of pumping organ of our body. And as you know, the drug is basically available in two form. I've already discussed in previous class. One is acidic drug and another is basic drug. So here the acidic drug are absorbed more from the stomach. Means those drug are acidic in nature. Those type of drug are more easily absorbed in stomach, like salicylate group, like a painkiller aspirin. And here some basic drug are not absorbed until they reaches into the alkaline medium. Where alkaline medium in our body present, that is the intestinal juice, and where the basic type of drug is absorbed. Means in this statement, what we got? The acidic drug absorbed from the stomach and the basic drug absorbed from the small intestine. And in case of intravenous route of drug administration, the absorption is complete. Means 100% absorption of drug is achieved, and that is total dose of drug reaches to the systemic circulations, because this intravenous route directly reaches to our vein or directly reaches to our blood. That's why it provides 100% absorption of the drug. And drug delivery via the other routes may result in only partial absorption, like other than intravenous route, other routes are provided some partial absorption, not complete absorption as intravenous route. That's why it also provide lower bioavailability of drug as compared to intravenous route. So here, what is bioavailability? Bioavailability means the active amount of drug that reaches to the systemic circulation for providing its pharmacological effect. So here, more drug reaches to the systemic circulation in intravenous route. That's why it provide more bioavailability of the drug. So like that, for example, the oral route requires the drug dissolve in gastrointestinal fluid and then penetrate into the cells of the intestinal mucosa, and then the disease state or the presence of food may be affect the process of the. Simply in this statements, it is clearly mentioned that means if you take the drug in oral route, then it able to dissolve, or it able to provide the drug absorption in the longer time as compared to intravenous routes. And if any kind of disease states, or if
some foods or some type of foods are present, then they may affect the absorption of oral route administration drug. That is not happen in case of intravenous route. All about the definitions and proper some statement about the absorption of drug. So here now we discuss about the some process of absorption and what are the types of process which involves in absorption process of drug. So the drug can be passed through the cell membrane by the two process. Means to absorb the drug has to be passed through the cell membrane, means from the extracellular into the intracellular to provide its therapeutic effect. So this drug absorption is taken out through the basically two method. One is passive transport and another is specialized transport. And then further its soft classification are also available. So first we discuss about the what is passive transport. Passive transport means this type of drug absorption doesn't require any type of energy. Means to carry out this process, there is no use of energy in this process. So this process of passive transport is carried out without the help of any types of energy, because the drug moved from a region of higher concentration to the region of lower concentration. That's why it isn't required energy. तो सिंपली अगर यहाँ पे हम लोग समझे एक ही लाइन पे, तो ज़्यादा जो जहाँ पे रहता है ज़्यादा अमाउंट ऑफ ड्रग हो या जो भी चीज़ हो, ज़्यादा अमाउंट जिस एरिया पे रहता है, ज़्यादा अमाउंट से कम अमाउंट वाले एरिया में इजीली फ्लो हो सकता है, उसे कोई भी एनर्जी या ताकत नहीं लगेगा. लेकिन अगर हम यहाँ पे अगर कम अमाउंट है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा अमाउंट है, अगर यहाँ से यहाँ पर ट्रांसफ़र करेंगे उल्टी दिशा में, तो यहाँ पे एनर्जी का रिक्वायर होगा. ये तो नेचुरल टेंडेंसी है कोई भी चीज़ का, ज़्यादा अमाउंट से लो अमाउंट में इजीली ट्रांसफ़र हो पाएगा, लो से हायर में थोड़ा एनर्जी लगता है. सो यहाँ पे देखो कि पैसिव ट्रांसफ़र जो है वो बेसिकली फिर से दो तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है. पहला जो है वो सिंपल डिफ्यूज़न है, दूसरा जो है वो फिल्ट्रेशन है. सिंपल डिफ्यूज़न क्या होता है, इट इज़ ए बाई डिरेक्शनल प्रोसेस. पोलर एंड लिपिड सोल्युबल ड्रग आर ट्रांसफर. पोलर मीन्स दोज आर वाटर सोल्युबल्स एंड लिपिड मीन्स दोज आर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स सोल्युबल्स लाइक लिपिड्स एंड ईथर पेट्रोलियम लाइक डिफरेंट ऑर्गेनिक सोल्यूशंस. मीन्स हियर इट इज़ अ बाई डिरेक्शनल प्रोसेस, मीन्स इट कैरिड आउट इन टू डिरेक्शंस. एंड हियर द पोलर एंड लिपिड सोल्युबल ड्रग बोथ आर ट्रांसफर. एंड इन लाइक दैट फिल्ट्रेशन प्रोसेस only water soluble substance can be transported by this process and it involve passage through the pore present in the cell membrane. Means the cell membrane have a pores, and this by the help of these pores the water soluble substance are passes from the extracellular to intracellular. तो यहाँ पे इस पिक्चर पे आप लोग देख सकते हो कि पैसिव ट्रांसपोर्ट कैसे होता है. यहाँ पे देखो हायर कंसंट्रेशन, यहाँ पे ड्रग का कंसंट्रेशन ज़्यादा रह रहा है, यहाँ पे ड्रग का कंसंट्रेशन लोअर रह रहा है. मीन्स ये एक्स्ट्रा सेलुलर पार्ट है, मीन्स ड्रग का बाहरी सेल का बाहरी पार्ट है, सेल के बाहरी फ्लूइड में प्रेजेंट है. अगर सेल को पेनिट्रेट नहीं करेगा तो वो डिजीज़ का थेरापूटिक एक्शन जो है वो नहीं दिखा पाएगा. तो यहाँ पे देखो जो एक्स्ट्रा सेलुलर पार्ट में ज़्यादा कंसंट्रेशन है, तो इसकी वजह से वो इजीली ये सेल मेम्ब्रेन के थ्रू वो लोअर कंसंट्रेशन के एरिया में इजीली ट्रांसफ़र हो पाएगा. तो ये हायर कंसंट्रेशन टू लोअर कंसंट्रेशन जाने के लिए उसे कोई भी एनर्जी जो है वो नहीं चाहिए, वो इजीली फ्लो हो सकता है, क्योंकि हायर से लोअर जो है वो आराम से फ्लो हो पाता है. एंड नेक्स्ट इज स्पेशलाइज ट्रांसपोर्ट. स्पेशलाइज ट्रांसपोर्ट मीन्स एक्टिव ट्रांसपोर्ट में क्या होता था कि कोई भी एनर्जी यहाँ पे जो है वो नहीं लगता था, क्योंकि हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन जाता था. लेकिन यहाँ पे ये उल्टा होगा, जो पैसिव ट्रांसपोर्ट था उससे उल्टा होगा. मीन्स लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन में जाएगा, तो उसकी वजह से यहाँ पे एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगा. तो यहाँ पे देखिए उस स्पेशलाइज ट्रांसपोर्ट में सब क्लासिफिकेशन हुआ है डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में. एक्टिव ट्रांसपोर्ट, फैसिलेटेड डिफ्यूजन, एक्जोसाइटोसिस, पिनोसाइटोसिस, ये उसका सब क्लासिफिकेशन है. तो पहले हम देखते हैं कि एक्टिव ट्रांसपोर्ट क्या होता है. एक्टिव ट्रांसपोर्ट में क्या हो रहा है, सो मॉलिक्यूल्स एंड आयन्स मस्ट बी मूव्ड अगेंस्ट देयर कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट. अगेंस्ट देयर कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट मीन्स क्या होता है, नेचुरली जो है हमने देखा था कि हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर में जाता था, यहाँ पे अगेंस्ट मीन्स लोअर से हायर जाएगा. यहाँ पे देखो ड्रग का कुछ आयन्स हो गया, मॉलिक्यूल्स जो है जो हो गया वो
अगेंस्ट देयर लोअर कॉन्सेंट अगेंस्ट देयर ग्रेडियंट यहाँ पे मूव करेगा। तो यहाँ पे जैसे कि लोअर से हायर में मूव हो रहा है तो यहाँ पे एनर्जी का जो है वो रिक्वायरमेंट रहेगा। तो यहाँ पे इस पिक्चर पे देख सकते हो, यहाँ पे देखिए लोअर कंसंट्रेशन है एक्स्ट्रा सेलुलर में, तो यहाँ पे सेल मेम्ब्रेन के थ्रू यहाँ पे एक पंप के थ्रू जो है वो पास कर रहा है, मतलब एक मेम्ब्रेन के थ्रू जो है वो सेल के अंदर जा रहा है, इंट्रा सेलुलर सेल में फ्लूइड में जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन में जाएगा तो डेफिनेटली यहाँ पे उसे एनर्जी का रिक्वायरमेंट रहेगा, क्योंकि यहाँ पे अगेंस्ट देयर कंसंट्रेशन ग्रेडियंट जो है वो ड्रग मॉलिक्यूल। दूसरा जो है वो स्पेशलाइज्ड ट्रांसपोर्ट का कैटेगोरीज का जो है वो है फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन जो है वो मिला जुला है, इट इज सिमिलर टू एक्टिव ट्रांसपोर्ट बट हियर डजेंट रिक्वायर इज रिक्वायर्ड इट डजेंट रिक्वायर्ड एनी एनर्जी। यहाँ पे कन्फ्यूजन है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कन्फ्यूजन, यहाँ पे डजेंट रिक्वायर्ड एनी एनर्जी, यहाँ पे डज रिक्वायर लिखा है, यहाँ पे डज नॉट रिक्वायर्ड एनी एनर्जी टू पेनिट्रेट इनटू द सेल, क्योंकि ये एक प्रोटीन चैनल के थ्रू ये मूव हो पाता है। यहाँ पे एक ग्राफिक्स के जरिए देखते हैं कि कैसे फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन जो है वो कैरीड आउट होता है। तो यहाँ पे देखिए कि कैसे एक प्रोटीन की मदद से यहाँ पे जो आउटसाइड सेल में जो ड्रग रहता है यहाँ पे इनसाइड में पुश कर रहा है ये प्रोटीन की मदद से। तो यहाँ पे जो है रिक्वायरमेंट ऑफ एनर्जी, मतलब यहाँ पे रिक्वायरमेंट ऑफ एनर्जी नहीं रहता, ये प्रोटोन जो है ये प्रोटीन जो है वो अपनी अपने कॉन्टैक्ट में आने के बाद ड्रग मॉलिक्यूल्स को वो सेल के अंदर वो खींच लेता है और निगल लेता है। तो इसीलिए यहाँ पे फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में एनर्जी का रिक्वायरमेंट नहीं है, वो नहीं होता जो कि हमारे एक्टिव ट्रांसपोर्ट पे होता है। आते हैं जो है थर्ड सब क्लासिफिकेशन है स्पेशलाइज्ड ट्रांसपोर्ट का, वो है एक्जोसाइटोसिस एंड एंडोसाइटोसिस। यहाँ पे दो पिनोसाइटोसिस लिखा है, एक्जोसाइटोसिस एंड इनोसाइटोसिस। अगर लिक्विड मटेरियल्स यहाँ पे एंटर कर रहा है तो उस केस को हम पिनोसाइटोसिस बोलते हैं। यहाँ पे देखो एंडोसाइटोसिस, एंडोसाइटोसिस मीन्स इट इन्वॉल्व और एनगोल्फमेंट ऑफ ड्रग मॉलिक्यूल्स बाय द सेल मेम्ब्रेन एंड ट्रांसपोर्ट इनटू द सेल बाय पिंचिंग ऑफ द ड्रग फिल्ड वेसिकल्स। मीन्स यहाँ पे देखो अगर कुछ सॉलिड पार्टिकल्स रहता है तो यहाँ पे अगर सेल मेम्ब्रेन, यहाँ पे देखो अगर कोई सॉलिड पार्टिकल्स रहता है ड्रग पार्टिकल्स तो वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन को एंट्री करके यहाँ पे एक वो खुद स्टोर कर लेगा तो उसे बोलते हैं वो फैगोसोम और फूड वैक्यूल्स बोलते हैं। अगर जो मॉलिक्यूल्स है अगर वो लिक्विड पार्टिकल्स रहता है तो यहाँ पे जो है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन को पेनिट्रेट करेगा और एक जो है वो वेसिकल में स्टोर होके रहेगा, मतलब ड्रग एक वेसिकल में स्टोर होके रह जाएगा। तो यहाँ पे बोलते हैं वेसिकल, यहाँ पे बोलते हैं फूड वैक्यूल्स, यहाँ पे बोलते हैं फैगोसिस। तो यहाँ पे देखिए कन्फ्यूज हो जाओगे, तो सॉलिड पार्टिकल्स को अगर कर रहा है तो उसे बोलते हैं एंडोसाइटोसिस, अगर लिक्विड पार्टिकल्स को कर रहा है तो वो होता है पिनोसाइटोसिस। तो यहाँ पे कन्फ्यूज मत होना एंडोसाइटोसिस एंड पिनोसाइटोसिस में। तो वैसे ही देखा जाए तो एक्जोसाइटोसिस जो है वो सेल के अंदर जो कंटेंट जो है वो एक बार निगलने के बाद वेसिकल में स्टोर होने के बाद वो अपना काम दिखा के वो फिर से वो सेल से और वो वेसिकल से और वो फूड वैक्यूल से वो रिलीज होगा, तो वो होता है एंडोसाइटोसिस, वो होता है एक्जोसाइटोसिस। ओके, जैसे कि देखो यहाँ पे जो कंसंट्रेट जो अमाउंट है जो पार्टिकल्स है यहाँ पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन को पेनिट्रेट करके स्टोर हो रहा है वो फूड वैक्यूल्स और वेसिकल्स में, या फिर से वो रप्चर होके वो बाहर जा रहा है। यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे फिर से वो रप्चर होके प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बाहर जा रहा है एक्सक्रीशन कराने के लिए, तो वो होता है यहाँ पे एक्जोसाइटोसिस। तो देखते हैं ग्राफिक्स के जरिए क्या होता है एंडोसाइटोसिस और क्या होता है एक्जोसाइटोसिस। देख सकते हो यहाँ पे जो है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसे अंदर, मतलब जो ड्रग है वो कैसे अंदर यहाँ पे खींच ले रहा है और यहाँ पे एक कवरिंग बना रहा है सेल के अंदर। तो यहाँ पे जो है यहाँ पे अगर ये सॉलिड पार्टिकल्स रह रहा है तो इसे बोलेंगे हम फूड वैक्यूल्स बोलेंगे। अगर ये जो ड्रग है वो अगर लिक्विड पार्टिकल्स रहता है तो उसे बोलते हम वेसिकल। तो ये हो गया प्रोसेस ऑफ एंडोसाइटोसिस, अगर लिक्विड पार्टिकल्स को एनगोल्फ कर रहा है तो उसे बोलेंगे पिनोसाइटोसिस।
वैसे ही देखो यहाँ पे जो एनगल्फ ड्रग जो है वो यहाँ पे वो रिलीज़ हो रहा है। यहाँ पे देखो जो एनगल्फ ड्रग जो है वो जो वेसिकल्स में और वैक्यूल में वो स्टोर होके रहता था, वो अपना काम दिखाने के बाद वो फिर से यहाँ पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू जो है वो एग्जिट कर रहा है, तो उसे बोलते हैं एग्जोसाइटोसिस। तो यहाँ पे हमने इस वीडियो पे ब्रीफली डिस्कशन किया कि एब्जॉर्प्शन क्या होता है और कैसे ये अपना काम दिखाता है, क्या क्या डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोसेस रह रहा है। तो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे कौन कौन से फैक्टर जो है ये एब्जॉर्प्शन प्रोसेस को अफेक्ट कर रहा है। सो कीप वॉचिंग फार्मा डिजिटल। थैंक यू।